जियो शीला डार्लिंग बहुत खूबसूरत है ना रे भाई। हाँ, कभी कभी तो मन करता है कि हम इसको अपना मेहरारू बना ले। ए साला जवान संभाल के बोल, भाभी है तोहर। आई लव यू शीला डार्लिंग। अरे ई बालकवा सब कौन ची कर रहा है? अरे साला ये छप्पन छुरी कौन है? पता लगाना पड़ेगा। रह बालक, रह बालक। हाँ बाबा बोलिए ना, कौन ची हुआ? ये खूबसूरत लौंडिया कौन है? ये मुखिया जी की बेटी है शीला। ओ लगता है हमारे सपनों की राजकुमारी मिल गई।